Just Yeah. because you all started talking about Nambi Narayan, sir, I had a concern that, see, when he was proved that he was innocent, not a single media or anyone came out to explain about that, or even government at least. I was feeling so bad that why that innocent man, he was put in such a big trouble, his whole He's family. yeah. He's suffering. You know Sir, how much I suffering know. he you know, Yes, sir, actually, but our nobody from our you see. country, at least a recognition for him. See what Vijayendra Rao is telling now. I'm really so surprised that our country should recognize such people. You see, I They are tell you one the thing. victims of Yeah, our country. but I tell you one thing. I tell you the one thing about Modi. When Modi was Chief Minister of Gujarat, in most probably 2010, Modi had gone specially to meet Nambi Narayan. And this man had some special vision, you know. He had gone to meet this Nambi Narayan. Mr. Nambi Narayan told me this thing. And second thing is, our media is sold out. If this media was good, that there was no use for these TV channels, these YouTube channels, you know. So our media will not report anything that is against the US. And third thing is that Supreme Court had directed that this Nambi Narayan should be this money should be taken from those people who had cheated him and paid to him. So on actually, I mentioned something on Twitter. So I just mentioned this in my Twitter. So next day, a committee was formed by the Supreme Court, 3-member committee, to see that justice is given to him. At that time, they had not done anything. So next day, Nambi Narayan just called me. He said, "You know, sir, don't do that." I said, "Sir, don't call me, sir, but you are sir." So don't, because he said the one of the member of the committee, he has to call me and told me that, you know, we were busy this and we will be doing this thing, we will be immediately doing. But he said, "Why these people are not sitting on that?" I said, "Because they are retired. When they become member of some committee, what happens, you know, they are given telephone, they are given driver, they are given some salary. So they are very happy that all the freebies, you know, that Kejriwal given to the people of Delhi, that were given, they are given to them. And they want that this case should continue for investigation for 3 months, 6 months, 2 years or 2 years. But now you have reminded me, I'll just speak to him the other day, maybe tomorrow or day after tomorrow. I'll ask him what the position is. Very nice person. I'm so shocked, so sorry that such kind of people, they are means hurt in such a Actually, manner, no. and Actually, actually, it oh, was sorry. so heartbreaking. You know, everywhere in the media, the news was that he is like देशद्रोही है, उसने ऐसा किया, वैसा किया, भाई, इतना कुछ आया. लेकिन when the news came that he was innocent, none of the nobody. media had come out. Nobody Because came out to give a proof. Why? actually, my problem is that I am also tied up a lot of issues, you know. तो मेरे को भी उसके केस के लिए तैयार करने को टाइम नहीं मिलता. बिकॉज सैटरडे संडे को नॉर्मली नाउ आई डोंट डू एनीथिंग, यू नो, बिकॉज फैमिली कहती है आप तो सब अपना वीडियो तैयार करते रहते हैं, यू नो, सो आई डोंट गेट टाइम. तो बट आई विल डू समथिंग ऑन नंबी नारायण वेरी सून, और हो सका तो मैं, अगर वो इफ इज रेडी, आई विल मेक ए लाइव चैट, यू नो, विद हिम. आई विल आस्क हिम टुमारो और डे आफ्टर टुमारो. But थैंक यू what वेरी I was मच. there in the meet from the beginning. I have an online class to take, so I'll just finish one two things that you mentioned about Gulf. Sir, the condition in Gulf is very poor. Please let me tell you. The It is condition is poor. very poor. People are losing the job here. It's not what exactly things are like outside, but things are very poor here. I know the people are suffering here without salary, without even to pay their rent. Yeah. So So the I condition is now. difficult, sir. Please try to, and I think government should do something for them, because you know what the Gulf people tell, the locals, the Arabians, what they say is, आप लोगों ने हमको सारा चूस लिया है, नहीं, इंडियंस ने बात आके. देखिए, एक्चुअली इन द गल्फ, यू नो, 70% ऑफ द एनआरआईज दे आर इन द गल्फ. नाउ रिसेंटली आवर फॉरेन मिनिस्टर हैड विजिटेड कतर. वी हेल्प्ड मींस ऑफ कोर्स यूएस वाज ऑल देयर. वी हेल्प रिस्टोर देयर रिलेशनशिप विद सऊदी, सो द थिंग्स हैव बिकम नॉर्मल. सो बेसिकली द गवर्नमेंट्स आर ग्रेटफुल, एंड कतर हैज सेड दैट वी विल कॉल बैक ऑल द इंडियंस, यू नो. Now, whatever the situation has happened in Qatar and on the Gulf and all those places is because of the COVID. Now, naturally, their economies are down, but they still look at towards India, that India will help, because they know that they can make investment in India. Their investment in India is safe. So let some people say what they say. But basically, the governments are favorably inclined towards India. And I think the situation should, because now the COVID is there. Now, from where these people will get their vaccine, it is India.
they look towards India. They won't get it from US. US won't supply them because their this their means that the medicine that they get from the US, that will be very costly. So India will be supplying them. India will be supplying to neighboring countries. That's the reason that, you know, we make friendship with these countries. But I know the situation is bad in India also. The people are without job, you know, because we don't this the people who used to work at our houses, we are not calling them. But with the हमें भी इंजेक्शन लग जाएगा तो बुलाना शुरू कर देंगे उनको भी, सो दैट वी गिव देम एम्प्लॉयमेंट ऑल्सो. तो दैट इज देयर, यू नो, और दे विल से, उसमें कोई बुरा मानने की बात नहीं है, जस्ट इग्नोर सर्टन थिंग्स. तो बिकॉज देयर ऑयल इज गॉन, गैस इज गॉन, बट दे आर बेसिकली नाउ डिपेंडिंग ऑन इंडिया फॉर देयर सिक्योरिटी एंड फॉर देयर मीन्स लाइवलीहुड फॉर द फ्यूचर. दे वॉन्ट दैट इन साउदी अरेबिया वॉन्ट दैट दे वॉन्ट दे शुड इन्वेस्ट इन इंडिया. यूएई वॉन्ट्स दैट एंड दे आर लुकिंग फॉर इंडिया. इवन इंडियन आर्मी इज गोइंग टू रिप्लेस द पाकिस्तान आर्मी इन बोथ दिस कंट्रीज, यू नो, टू प्रोवाइड देम सिक्योरिटी बिकॉज दे डोंट वॉन्ट टू डिपेंड ऑन द यूएस फॉर लॉन्ग. सो दैट इज वाई दे हैव गॉन विद इजराइल फॉर सिक्योरिटी एंड इंडिया वी हैव formed a good liaison amongst ourselves. That is, we are trying that our people should be safe, secure, and we should get more employment for our people and generate more money and employment for our people. So you bear for some more time. I think the situation should improve very soon. Thank you very much. Hello, sir. Good हाँ afternoon. जी, गुड Sir, आफ्टरनून. I don't have a question on SSR case, but I have a doubt about this farmer protest. Why is BJP not clearing out this area? Like in the case of CA also, it was not. BJP, why देखिए, isn't it taking action? यू वांट द आंसर हिंदी और इंग्लिश? कोई भी हिंदी में अब चलेगा. हिंदी हिंदी में ज्यादा होता क्या है? अब देखिए, जब फार्मर्स का एजिटेशन स्टार्ट हुआ तो यहाँ पे अकाली दल ने शुरू किया बिकॉज इनको लॉस भी हो रहा था. उसके बाद इस पे कांग्रेस भी आ गई क्योंकि पंजाब के चीफ मिनिस्टर ने कहा नेक्स्ट ईयर इलेक्शन हैं, ही ऑल्सो ज्वाइन दैट. उसके बाद क्या हुआ कि इस पे अकाली घुस गए, बाकी इसके अंदर बाकी भी अकाली घुस गए, अकाली कह रहा हूँ आपके खालिस्तानी घुस गए, तो उन्होंने इसको हाईजैक कर लिया. उसके बाद इसके अंदर कम्युनिस्ट घुस गए. कम्युनिस्ट घुसने का मतलब है और ऑर्गेनाइज तरीके से काम शुरू होना किया. यहाँ पे इनको पिज्जाज मिलने शुरू हो गए, 5 बजे चाय मिल जाती थी, बीच बीच में इनको सब कुछ मिलना शुरू हो जाता था. उसके बाद क्या है कि इनको रात को विस्की मिलती थी, पंजाब के लोग बड़े शौकीन है विस्की वगैरह पीने के. एवरीथिंग यू दे गेटिंग, यू नो, केजरीवाल ने केले ही भेज दिए सर लेकिन उन्होंने वो एक्सेप्ट नहीं मीडियो किया. वीडियो मैंने आपका देखा था, पर बीजेपी हाँ कुछ करती क्यों नहीं है? हाँ मैं आपको बताता हूँ. बीजेपी के पास दो ऑप्शन थी, राजा तीन ऑप्शन थी. पहली बात था बीजेपी इनको डिस्पर्स कर दे डंडे से. ये डंडे से भागने वाले नहीं थे क्योंकि ये एक यही चाहते थे बीजेपी इन पे स्ट्राइक करे, अटैक करे, ताकि ये और एजिटेशन फैले, फिर ये एक इशू बन जाए नेशनल इंटरनेशनल, जबकि कुछ नहीं करने के बाद भी इशू बना. उसके बाद क्या हुआ, या बीजेपी इनको गोली उठा मारना शुरू कर दे जैसे इंदिरा गांधी मारती थी. बीजेपी ने नहीं किया क्योंकि बीजेपी के पास कुछ ऑप्शन ऐसे हैं कि ये आप और मैं नहीं है. बीजेपी देख रही है गवर्नमेंट, ये देखते हैं बड़े प्रस्पेक्टिव में कि अगर हम करेंगे तो क्या उसके इम्प्लीकेशन. इसके एक इम्प्लीकेशन ये होते हैं कि देश के अंदर लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन बिगड़ जाती. दूसरी बात क्या है कि वर्ल्ड में हमारी इमेज खराब होती, वर्ल्ड उनके साथ खड़ा होना शुरू कर जाता, सब गुरुद्वारों में सब जगह शोर मचना शुरू हो जाता. बीजेपी ने कुछ नहीं किया, इन्होंने टावर तोड़ दिए जियो जियो के पंजाब के अंदर 1500. जब टावर टूटने शुरू हुए तो वहां अमरिंदर सिंह को भी समझ आया कि क्या हो रहा है, क्योंकि तरीके से, तो उन्होंने इनके खिलाफ एक्शन कर दिया. पुलिस को कहा कि जो टावर तोड़ता है उस पर कहो, सेंटर ने भी रिपोर्ट मांगी तो उन्होंने एक्शन लेना शुरू कर दिया, तो थोड़ी सी एजिटेशन वीक हो गई. उसके बाद बीजेपी ने क्या किया, जो लोग इनको फंडिंग दे रहे थे, आरतीस थे, आरतीस मतलब जो यहाँ पे इनके से सामान खरीदते थे, उनके पास ईडी की और इनकम टैक्स की रेड शुरू कर दी, वो वीक हो गए. साथ साथ बीजेपी ने क्या किया, फार्मर से बातचीत की, उन्होंने कहा हमको एमएसपी कर दो, फलाना कर दो. बीजेपी ने वो भी कर लिया. उससे पहले ने कहा था जी पहले तो हमारे को इसको हटा दो, बीजेपी ने कहा हम नहीं हटाएंगे. फिर कहा ये जो आपने टेररिस्टों को पकड़ा हुआ है, जो भी मुसलमान वगैरह थे, इनको हटा दो, बीजेपी ने वो भी मना कर दिया. अब जब ये सारे काम हो गए तो फार्मर्स जो है बड़े बड़े घबरा गए. फिर जब बीजेपी ने एमएसपी कर दिया तो जो रियल फार्मर्स हैं वो उठ के चले गए. अदरवाइज बीजेपी क्या करने वाली थी, यहाँ पे पंजाब में प्रेजेंट रूल लगा करके वहां पे आर्मी को डिप्लॉय कर रही थी, आर्मी ताकि रास्ता साफ कर दे. क्यों, हमको ट्रुप्स के लिए यहाँ से अपना सप्लाईज भेजनी थी जो हमारे ट्रुप्स बैठे हैं पाकिस्तान और चाइना बॉर्डर पे. लेकिन फॉर योर सेल्फ ओनली ये एजिटेशन वीक हो गई और ये एजिटेशन अब खत्म, इट इज मोर लेस हाँ वीक. सर, व्हाट अगर नाउ? अब तो ये तो चलता ही रहेगा। चलता नहीं रहेगा, ये कुछ नहीं है, ये एजिटेशन फेक एजिटेशन थी, ये सिर्फ एक पॉलिटिकल एडवांटेज लेने की थी. अगर बीजेपी यहाँ पे स्ट्रांग एक्शन लेती तो सारा वर्ल्ड इंडिया को कोसता,
सारे कर्ट सिख जो है वो भी नाराज होते, ये हमारी कंट्री के लिए बड़ा डेंजरस हो जाता, खालिस्तान की मूवमेंट भी जनरेट होती, इसकी वजह से जितनी भी मूवमेंट्स सारी थी खत्म हो गई। मैं तभी कहा कि हम अलग सोचते हैं, जो लोग कंट्री पे सोचता है वो सारा सोचता है ऑल ओवर ओवरव्यू में, तो ये खत्म होगी। एक ने मुझे कहा कि नहीं इसको हटा देना चाहिए था, मैंने कहा ये अब ये भी बिल ले आओ, मैंने कहा एक बिल लेके आते हैं, चाहे सीए का बिल लाया तो वहां बैठ के शाहीन बाग में, तो गवर्नमेंट ने इसको अवॉइड किया, यहाँ पे लाया तो 1 लाख करोड़ का नुकसान हुआ हमें। लेकिन अगर इसको हम हवा देते या इसके ऊपर जोर जबरदस्ती करते तो यहाँ पे 5 लाख करोड़ का नुकसान होता, जगह जगह में आपके बम ब्लास्ट होते, हमारे पास इतनी पावर पुलिस नहीं है कि हम इसको कंट्रोल कर पाते, आर्मी हमारी बॉर्डर पे खड़ी है, हमारे कंट्री को कोई सिचुएशन खराब करने के लिए गवर्नमेंट को रिस्पॉन्सिबिलिटी होती। अब ये चुपचाप खत्म हो गई तो सिचुएशन नॉर्मल हो रही है, क्योंकि किसान जाने शुरू हो गए हैं यहाँ पे, अब खत्म हो गया, इट्स नॉट एन इशू। तो आप हम जो जल्दीबाजी की बात सोचते हैं ना, आप और हम अलग सोचते हैं, जो पावर में बैठा है वो अलग सोचेगा, वो सोचता है कि मुझे कंट्री बचाना, आप सोचते हैं फार्मर्स एजुटेशन, एजुटेशन खत्म नहीं होती, बढ़ जाती। अब अमरिंदर सिंह वो भी बैठ गया, अकाली बैठ गए हैं, तो सारा कुछ शांत हो गया एंड बी हैप्पी, हमको थोड़ा भुगतना पड़ा। लेकिन क्या होता है, दो तरीके की वो मिलती है, एक तो होता है कि ऑपरेशन कर दो, ऑपरेशन में खतरा होगा, दूसरा होता है डोज के साथ ठीक होता है तो ठीक है। और इसमें क्या होता है कि जो हमारी एजेंसीज बैठी है ना, ये पीएम नहीं देखता, पीएम के एडवाइजर्स हैं वो बैठे होते हैं, वो इंटेलिजेंस से इनपुट लेते हैं, वो वहां के पुलिस से लेते हैं, उनके साथ अपने जो रहे हैं अजीत डोवाल हैं वो इस पे देख रहे थे पूरा इस एजिटेशन को, उनके पास उनके डिप्टी बैठे हैं राजेंद्र खन्ना एनएसए, जो डिप्टी एनएसए हैं वो बैठे हुए हैं, पुराने राके जी रहे हैं, ये सब बैठ करके कोर टीम बैठ के इन्होंने देखा, और कुछ आईबी के इंटेलिजेंस के लोग थे उनके साथ बैठ करके सारा एग्जामिन करके उसको किया। और अगर चीज पीसफुली सेटल हो जाए दैट्स द बेस्ट सोल्यूशन, अगर इसमें वायलेंस हो जाती तो हमारी कंट्री का नुकसान होता, तुम्हारा नुकसान होता, मेरा नुकसान, हाँ, हम नहीं चाहते और कि हमारी सर कंट्री में भारत। हाँ, और एक क्वेश्चन था कि वो यूएस का जो इलेक्शन है, क्या आपको लगता है कि वो ट्रंप वाकई में हार गया या फिर देखिए मेरे हिसाब से इसकी? ट्रंप हार गया एंड ही शुड हैव एक्सेप्टेड हिज डिफीट, वो एक्सेप्ट नहीं कर रहा वो अलग बात है, दैट्स हिज आउटलुक। और ट्रंप रहता इंडिया के लिए बहुत बेटर था, लेकिन मैं सोचता हूँ कि जो बिडेन भी आएगा तो इंडिया के लिए कोई लॉस नहीं है, वो थोड़ी बहुत छोटी मोटी कुछ कर सकता है, बिकॉज इंडिया इज नॉट लाइक द इंडिया ऑफ द 60s 70s 80s 90s या 2000 का, इंडिया इज ए पावर, ए और इंडिया के साथ इनको रहना पड़ेगा अगर आपने किसी तरीके से चाइना को कंट्रोल करना या आपने बाकी चीज इस्लामिस्ट को डील करना है, इस्लामिस्ट की इनके साथ ही प्रॉब्लम होगी, तो कोई फर्क ज्यादा नहीं पड़ता। और ट्रंप ने जो बिडेन ने कह दिया कि मुझे जो क्वाड को स्ट्रांग करना है, क्वाड को स्ट्रांग करना है तो इंडिया इज द ओनली कंट्री, ट्रंप भी पहले इंडिया के साथ नहीं चलता था लेकिन बाकी बाद में ट्रंप इंडिया के साथ आ गया, क्योंकि इंडिया की पोजिशन लोकेशन और इंडिया की अपनी जो स्ट्रेंथ है उसकी वजह से।